सीपीयू उतारने का तरीका देखिए, कैसे मैं इजी तरीके से सीपीयू को उतारते हैं। ऐसे वीडियो देखने के लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए और वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक कर दीजिए। इसका फुल वीडियो लेके आएंगे, कैसे इवोल्व करें, कैसे इंस्टॉल करें, आप लोगों को पूरा वीडियो दिखाएंगे। eMMC उतार के दिखाता हूँ। देखिए, एक भी बॉल खराब नहीं हुआ।